हमको छठी के भोज खाने जाना था समस्तीपुर, इसलिए हम आ गए सहदई से ट्रेन पकड़ने के लिए। ट्रेन के आने में थोड़ा लेट हो गया, लेकिन भाई सब को आने में लेट नहीं हुआ। जैसे ही भाई सब का नजर हम पर पड़ा, वो हाय बोलने लगे। हम भाई सबको इशारा देके ऊपर बुला लिए। ऊपर आने के बाद क्या था, फिर फोटो शूट चालू हो गया। फोटो शूट होने के बाद हम चल देते हैं सहदई से हाजीपुर जाने के लिए। हाजीपुर पहुंचने के बाद हमारा मुलाकात होता है हमारे साले साहब से। इनको हम साले साहब क्यों कह रहे हैं, ये बात हम अगला वीडियो में बताएंगे। फिर ट्रेन पकड़े और निकल दिए समस्तीपुर जाने के। समस्तीपुर पहुंचने से पहले ही पता चला कि हम ट्रेन के छठी हो गया, आधे रास्ता में उतार दिया।